ये ले। अच्छा इसको करना है, ये ले। बुड्ढे हिम्मत है तेरा, ये हड्डी को काट के। अबे रुक, मैं ही काट के लेता। अरे रुक, नहीं कटी ना अभी, अभी रुक, मैं ही काटता हूँ। ये ले, 1 2 और 3, ये काटी हड्डी। टकले हिम्मत है तो ये बोतल काट के दिखा। अबे मोटी, इसको तो मेरी बेटी ही काटेगी। ये ले बेटी, और काट के बोल। मैंने काट ली। अभी रुकी, ये पनीर को काट ले। ये ले। अब बारी ये टी शर्ट को काटने की। ये ले। नहीं नहीं, दूसरे चाकू से काट। अब कर दो सब लाइक।